Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी घूमने फिरने के बाद दोबारा अपना शहर, शहीनों का शहर सरगोधा में वापस आ गया हूँ। और इस वक्त आपके सामने तो बिल्कुल नहीं हूँ, स्क्रीन से मुखातिब हूँ। चलते हैं अपने अगले व्लॉग की तरफ। भूख बहुत शदीद लगी हुई है, अम्मी जान भी बिज़ी हैं। ज़रा बाहर चलते हैं। जी दोस्तों, कुछ ऐसा खाने को दिल कर रहा है जिसका टेस्ट बिल्कुल घर जैसा हो। दोस्तों को भी कॉल की थी, मोस्टली फ्रेंड्स ने मुझे बन्नू पुलाव का आइडिया दिया है, इसलिए मैं बन्नू पुलाव पे आया हूँ, जो कि क्लब रोड सरगोधा पर मौजूद है। काफ़ी सुना है, काफ़ी फेमस शॉप है। अब देखते हैं क्या चीज़ इसमें फेमस। ऑर्डर आ गया हमारा, अब देख सकते हैं मीट भी डला हुआ है इसमें। मुझे मीट पे शक हो रहा है, समझ रही है ना कौन सा शक। आई होप मीट ही हो। 5 मिनट लगे हैं ऑर्डर आने में।
पुलाव पहले से ही बना हुआ था। इनका कहना है इनका गोदाम कहीं और है जहाँ से चावल बनाकर ये लोग यहाँ लेकर आते हैं। चावल तो फ्रेश नज़र आ रहे हैं। भूख बहुत लगी हुई है भाई, पहले पेट पूजा फिर काम दूसरा। खाना मैंने अब खा लिया है और मेरे दिल में जो क्वेश्चन है वो तो मैंने पूछने हैं। अब चलते हैं खान साहब के पास। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खान साहब, ये शॉप कब बनी थी? ये 1 साल और 2 महीने हो गए। 2 महीने हो गए। अच्छा जी। पर मेरे दिल में एक क्वेश्चन है कि जो से आप 1 kg में आप कितना पुलाव यूज़ करते हैं? बस ये तो ऐसा है कि हम कच्चा चावल जो है ना 15 किलो चावल है और उसके साथ 30 किलो गुड़ डालते हैं, यानी डबल डालते हैं। मेरे दिल में एक डर सा है, वो डर और वो डर आप ही ख़त्म कर सकते हैं कि जो से ये आप मीट डेली यूज़ करते हैं वो फ्रेश है या क्या सीन है? इंशाल्लाह हम ऐसा काम तो नहीं करता, हम अपना जानवर ज़बह करता है और डेली एक जानवर जो है ना हम चावल पे निकलता है, यानी रोज़ एक जानवर ज़बह करते फ्रेश गोश्त लाते हैं। वैसा टमाटर प्याज जो है ना रोज़ जो है ना मंडी से लाते हैं ताज़ा कर। तो हम ऐसा काम नहीं करता, 2 नंबरी नहीं करता। हम लोग जो आए तो सरगुदे लोगों को सही टेस्ट लाया है, टेस्टी चीज़ है। इसलिए टेस्टी है कि हम मसाला भी बनू से बनवा के लाएगा और नमक मसाला मिर्च ये हम मकदार पे तोल पे डालते हैं, ना तेज़ ना कम, यानी मकदार पे ये सारा कुछ जो है ना वो तोल पे डालते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़। हाँ, एंड पे मैं यही कहूँगा, नान बनाने के लिए क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों चीज़ें ही बहुत ज़रूरी है। अच्छा टेस्ट आपको कभी भी नहीं बोलता, आपके पास बेशक 5 स्टार का ऑप्शन ही क्यों ना हो, मगर अच्छा टेस्ट आपको छोटी सी शॉप पे ही ले आता है। ओके जी, अब हमें दे इजाज़त, अपना ख्याल रखेगा और दुआओं में हमें याद रखेगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।